हिचकी आ रही है? चलो पढ़ लो। ओके थैंक यू। हाँ, कौन तुम्हें याद कर रहा है? मुझे कौन याद करेगा? कोई तो हिचकी आ रही है, कोई तो याद कर रहा है। तो मुझे कौन याद करेगा? नाम बताओ नाम। अरे किसका नाम बताऊं? अब तो मुझे नाम भी नहीं बताओगे, ये मतलब